नौकरी की सबसे बड़ी तकलीफ क्या है जानते हैं? हालांकि बहुत सारी हैं, उसमें से एक बता रहा हूं। आप जानना चाहते हैं तो बोलिए हां। नौकरी का सबसे बड़ा तकलीफ है जो मालिक है ना, उसको लगता है इसको जितने पैसे दिए जाते हैं उससे कम काम करता है। मालिक की और एम्प्लॉय की कभी बनती नहीं है नौकरी में, क्योंकि मालिक को लगता है कि जितने पैसे लेता है काम उससे कम करता है, और जो काम करता है उसको लगता है साला जितने पैसे देता है मिलता ज्यादा है। दोनों की खटकी रहती है हमेशा। मालिक को हमेशा लगता है पैसे फालतू लेता है, करता कम है।